कुछ ऐसे ट्रैक्टर एक्सीडेंट जिन्हें देखकर आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी और कमजोर दिल वाले लास्ट वाले एक्सीडेंट को अपने खुद के रिस्क पर देखना। नंबर 3 पर आता है ये जॉन डियर, जो कि दूसरे ट्रैक्टर को खींचने पर बीच से टूट जाता है और इसका सारा का सारा चैम्बर का तेल निकल जाता है। नंबर 2 पर आता है ये स्वराज ट्रैक्टर, जो ओवर स्पीड के कारण पलटते पलटते बचा। अब लास्ट वाला डेंजर एक्सीडेंट देखने से पहले अगर आप भी अपने मम्मी पापा से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक करके कमेंट्स में दिल से 3 बार लव यू मॉम डैड जरूर लिखना। अब नंबर 3 पर आता है ये सोनालिका ट्रैक्टर, जो कि ऊंचाई से अचानक से डिसबैलेंस होने के कारण पलट जाता है।